इसके तहत छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से एक बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। रायपुर से आपको एक बड़ी खबर बता दें, जहां पर मध्य प्रदेश, माफ कीजिएगा, छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बदल गया है। गर्मी और उमस से परेशान लोगों को राहत मिल गई है। रायपुर समेत प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई। प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश का अनुमान भी मौसम विभाग ने लगाया है। बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र का ये असर देखने को मिला। तो लगातार छत्तीसगढ़ में मानसून आ चुका है और एक बार फिर लोगों को गर्मी से राहत मिली है। बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र का असर देखने को मिला है कि मध्य प्रदेश के इलाके के साथ साथ छत्तीसगढ़ के कई सारे जिलों में बारिश हो रही है। रायपुर समेत प्रदेश के कई जिलों में बारिश देखने को मिली है। इसी के साथ मौसम विभाग ने कई सारे हिस्सों में बारिश का अनुमान भी लगाया है।